आज तो हम भूतिया क्लब आ ही गए। चलिए बताता हूँ कैसे। तो बात है 29 मार्च 2025 की। मैं मेरे दोस्तों के साथ निकल जाता हूँ क्लब की ओर। थोड़ी देर के सफर के बाद हम पहुँच जाते हैं क्लब। फिर हम इसे साइड में से देखने लगते हैं। साइड में से देखने के बाद फिर हम इसे सामने से देखने लगते हैं। इस क्लब का नाम किंग जॉर्ज क्लब है, जो 1915 में बना था। फिर हम इसे दूसरी साइड से देखने लगते हैं। क्लब देखने के बाद हम आ जाते हैं हमारी गाड़ी में पेट्रोल डलवाने के बाद हम आ जाते हैं आइसक्रीम खाने के बाद फिर हम आ जाते हैं अपने अपने घर। तो ये मिनी व्लॉग में यहीं पर एंड करता हूँ। कमेंट में जरूर बताना कि ये मिनी व्लॉग कैसा था। स्टे ट्यून्ड फॉर मोर मिनी व्लॉग्स।